केन्दुझर जोड़े अबकारी विभाग को बड़ सफलता 1230 बोतल कफ सिरप जबत। जोड़ा बसस्टाण्ड निकट डिपो हाउसिंग अंचल कफ सिरप जबत करिछि अबकारी विभाग स्वतंत्र स्क्वाड। घटना संपृक्त 2 जन को गिरफ करा जाइछि। गिरफ 2 जन हेले भड़ा घर मालिक महिला कुनी स्वाई एवं कफ सिरप बेपारी मोहम्मद इस्पाक। जबत कफ सिरप मध्य 3टी ब्रांड रही। तेबे कफ सिरप जोड़ा अंचल में निशा सेवन पाई बेआईन कफ सिरप बिक्री करा जाउथबा अभियोग होई आसुथिला। एने अबकारी विभाग आयोजकों तीक्ष्ण नजर रही। अबकारी आयोजक निर्देश क्रमे जिला अबकारी अध्यक्ष सविता प्रधान प्रत्यक्ष तत्वावधान में आज बड़ी भोरू सबेरे चढ़ाऊ जारी रही। इंस्पेक्टर चंदन कुमार मंडल नेतृत्वाधीन एही स्क्वाड चंपुआ झुमरा जोड़ा बड़बिल केन्दुझर सदर अबकारी कर्मचारी सामिल होते। यह सहित जबत होता 1230 बोतल कफ सिरप जहाँकि पाखापाखि 123 लिटर हेब। तार आनुमानिक बजार मूल्य 2,50,000 टंका हेब बोली अबकारी अधिकारी सूचना देते। अभियुक्त मोहम्मद इस्पाक सीमावर्ती झारखंड जयंतगढ़ अंचल को चोरा चलाण आनी जोड़ा अंचल में निशाड़ी को कफ सिरप बिक्री करुवा प्राथमिक तदंतरू जमापड़ी। सेपटे अभियुक्त मोहम्मद इस्पाक कहवा अनुसार जोड़ा अंचल में आहरी एपरी चोरा कफ सिरप खुलुमखुला बिक्री होइछे। एने अधिक तदंत करुछि अबकारी विभाग। गिरफ 2 जन नाँ एनडीपीएस एक्ट धारा 21 अनुसार मामला रुजु करा जाइछि। आज उभय को कोर्ट चालाण करा जियो बोली अबकारी विभाग कहिछि। खबर थिला जोड़ा अंचल रे व्यापक परिमाण रे चोरा कफ सिरप बिक्री होउथिबार ताकू आमे बहुत दिन नजर रखिथिलु एवं आमर अबकारी स्टाफ को गोविंदा हिसाब रे आमे जोगी रखिथिलु। जो दिन माल आसीबो आम पाखु खबर आसिला एवं ताकू सादा पोशाक रे पठेइथिलु। से माने खबर आनी देबारे आमे आज आम पाखरे पक्का खबर मिलिला कि आज माल आसीछि एवं अचानक आमे चढ़ऊ करिवारे ए कारोबार रे जोड़ा अंचल रो दीपू हाटिंग रे थिबा जो मोहम्मद इस्पाक एवं जे जहाँ घरे रखुला भड़ा घरे रखुला जो कुनी सुई दीपू हाटिंग रो से घर मालिक एवं जे मेन कारोबार मुख्य कारोबार संपृक्त थिला मोहम्मद इस्पाक तांको गिरफ कर जाइछि। तांको ठारू 1230 बोतल रो 3 प्रकार रो एस्कफ सिरप कफ सिरप जबत देछि। एही कफ सिरप रे कोडेन फॉस्फेट युक्त अछि एवं यह एनडीपीएस आईन रो धारा 21 ख अनुसार दंडनीय। सेतिपाई एनडीपीएस धारार 21 ख अनुसार आज सेमानक विरुद्ध मोकदमा रुजु होइछि एवं 2 जन को गिरफ्त करा जाइछि। इस साल पर ऐसा हुआ होगा। ये सब बेचते हैं 150 खरीदते हैं 130 125 में। हम बिक्री हो रहा है पेट्रोल राजस्थान पेट्रोल पंप से आप स्टेट बैंक से आप पैदल चल के आना जाना करके देखिए। वहाँ लड़का लोगों पॉकेट में कोई बैग में लेके घूम के बेच रहा है। तो ये सब माल आप ही दे रहे थे? नहीं। तो कहाँ से ला रहे थे वो लोग? वही लोगों ने लेकर आते। कहाँ से? वही उधर से जयंतगढ़ चंपा तरफ से। जोड़ारू रमेश चंद्र महापात्र रिपोर्ट न्यूज अलर्ट 24/7।